अरे यार, आज तो मैं मर ही जाऊंगी। ओ कोई तो मुझे बचाओ। श्रेया, मैं तुम्हें बचाता हूँ। सर, मैं जानबूझकर आपको पपी नहीं ले रहा हूँ। सर, आपने इस लड़की का किस ले लिया? सर, आप कंट्रोल करिए ना। सर, मुझे बचाओ सर। हमें श्रेया को अपने बाहों में रख लिया। आपकी पपी लेने में तो मजा आ गया। हमें श्रेया को नीचे गिरा देता। सर, आप इतने चिढ़ क्यों रहे हैं? मैं बस इस सैंडल के वजह से गिर गई। श्रेया के लिए नया सैंडल लाओ, आइए मैं तुम्हें पहना देता हूँ। मैं सर के ऊपर लात रख देता हूँ। ये क्या बदतमीजी है श्रेया? अरे सर, ये लड़की बड़ी बेकार है, आपके ऊपर पैर रख रही है। लगता है इसके माँ बाप ने इसे तमीज नहीं सिखाया है। अरे चुप कर पी के, ये तुम्हारी होने वाली भाभी हैं। ठीक है सर, मुझे मालूम नहीं था। पी के आज से तुम मेरी इज्जत करना। ठीक है भाभी जी।